माइक कहाँ है आपका? इतना धीरे बोलेंगे तो सुनाई कैसे दे? 8 GB रैम। हमारे लैपटॉप का इंटरनल देखिए अंदर, इसका दिल देखिए ऑलरेडी एक 8 GB रैम है बट स्लो हो रहा है, तो एक 8 GB का यहाँ पे ऐड करेंगे तो 16 हो जाएगा, तो फिर हम थोड़े बच्चों जैसे गेम खेलेंगे। मेरा लैपटॉप जब खुला था तो उसमें बहुत सारा धूल था, बहुत। इसमें फैन लग इसमें तो कम भी दिख रहा है। कम दिख रहा है ना? मेरे में तो बहुत गंदा था। अभी दो आत्मा है, दो आत्मा? दो आत्मा, एक 8 GB वाला दिमाग है वो, आत्मा नहीं है। आत्मा नहीं है, स्टोरेज है। कंपलसरी एक बार सर्विस कर लो, बेटर ऑप्शन। ज़्यादा हीट हो रहा है एक्शन, हीट से ये है ना, सिस्टम है ना, ज़्यादा हीट हो रहा है। सर्विस कितना? सर्विस के लिए 1 दिन देना पड़ेगा ना? कंपलसरी टाइम लगेगा। कितना लेते हैं सर्विस का? ये 750 पूरा बोर्ड है ना, पूरा डस्ट क्लीन होता है, टर्नर पेस्ट चेंज होता है। डिपेंड होता है, हार्ड डिस्क है ना, हार्ड डिस्क है नहीं, SSD है ना? हाँ SSD हार्ड डिस्क है। फिर से स्टक हो गया। एक बार वॉइस इंस्टॉल करके चेक करना पड़ेगा, फिर से प्रॉब्लम है तो हार्ड डिस्क ही चेंज करना पड़ेगा। डिस्क चेंज करना पड़ेगा, स्लेबल स्टक होता है। हार्ड डिस्क खोल के अभी ये कर सकते हैं? नहीं अभी ओपन किया ना। कौन सा वाला हार्ड डिस्क? ये हार्ड डिस्क है वो? ये ना, ये हार्ड डिस्क SSD का है। अच्छा SSD का ऐसा आता है क्या? हाँ ये वैसा वाला नहीं आता? नहीं वो HDD का है। हाँ HDD का है, ये SSD टाइप का। बाबा कैसे हो जिए तुझे कैसे बिन राम के। ये देखिए कलर फेड हो गया पूरा, गरम हो के। शट डाउन क्यों? शट डाउन। अच्छा आप लोग ट्राई करें। हाँ ये सिंगल चिप ट्राई करें। सिंगल चिप मतलब ये सेम है ना? अच्छा वो कर लेना। नहीं उधर टाइप आ रहे थे। ये भी वही सैमसंग का है? हाँ सैमसंग का। सिंगल चिप और डबल चिप में डिफरेंस क्या है? सेम है बट फ्रीक्वेंसी है ना डिफरेंट है। किसका फ्रीक्वेंसी ज़्यादा रहता है? ये सिंगल चिप, डबल चिप, सिंगल चिप है ना। सिंगल थोड़ा लेटेस्ट है। सिंगल चिप हाँ। सिंगल चिप वाला लेटेस्ट मतलब मेरे लैपटॉप पर पहले से लेटेस्ट। ठीक है। बहुत पुराना लैपटॉप। मैं कब बोले? मैं तो बोली ही नहीं कभी। आप ही बोलते हैं मेरा पुराना है, मेरा पुराना है। अब आप खुश हैं? सर्विस करना मैं लेके आऊँगा आज तो टाइम में, फिर आऊँगा कुछ या फिर आपको देख लेंगे, आप कभी ले लेंगे। मैं जब घर जाऊँगा साथ में आप ले आएगा, निखिल और निखिल भी तो अच्छा ठीक है तब तक आप लोग। हाँ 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 क्या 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 मतलब? आप लोगों को टाइम कहाँ होगा? क्यों नहीं होगा? कहाँ आप आने के लिए? आपको सुबह कितना बजे खोलता है? 10:30। मतलब मुझे कामचोर बोल रहे हैं आप?
टाइम नहीं होगा बोलना। मुझे क्यों नहीं टाइम होगा? सैटरडे संडे टाइम ही रहता है मुझे। आप एडिट कौन करेगा? हाँ एडिटर आप कौन है? मैं आऊँगा एडिट करूँगा। मुझे कामचोर बोल रहे हैं, कामचोर बोल रहा है मुझे कामचोर बोल रहे हैं। नहीं कामचोर कौन बोलेगा आपको? तो ऐसे तेरा नहीं चल रहा। कामचोर कौन चल रहा? ये सोफा कामचोर बेटर है तो बैठने के लिए बना है।